Hi, dear viewers. This is Dr. Ajay Kumar welcoming all of you. We had started a series on cough, and uh, four lectures have already been done. This is going to be fifth one. आज हम लोग इस सीरीज के अंतर्गत एकोनाइट मेडिसिन की चर्चा करने जा रहे हैं। एकोनाइट को किस इंडिकेशन पे देना है कफ के केसेस में, यह इस लेक्चर का मुख्य बिंदु होगा। देखिए, जैसे मौसम बदलता है, सपोज कीजिए कि आप गर्मी का मौसम है और दिन में काफ़ी गर्मी पड़ रही है और शाम में वो ठंडी हवा बहने लगी, या जब मौसम चेंज होता है, गर्मी से आप सर्दी में जाते हैं या सर्दी से गर्मी के में जाते हैं, तो इन सभी केसेस में आप देखेंगे कि जब हवा शुष्क हो, माने ड्राई एयर हो, हवा में नमी नहीं रहे और दिन में गर्मी हो रही है, संध्या में आप निकल रहे हैं और आपको ठंडी हवा का झोंका आपको लगता है, आप कपड़े कम पहने हुए हैं, आपको ठंडी हवा का झोंका लगता है और आपको खांसी स्टार्ट हो जाती है। अभी जैसे बसंत का मौसम है, इसमें ना अधिक गर्मी पड़ती है ना अधिक ठंड पड़ती है, लेकिन संध्या के वक्त आप मोटरसाइकिल चला रहे हैं, हवा ठंडी है, आपको एक्सपोजर लग गया। रात के वक्त थोड़ी ठंडी हवा है, आपने जैकेट या कोई वुलन कपड़ा नहीं पहना है, तो इन वहाँ पे आपको ठंडी हवा का एक्सपोजर लग गया। ऐसे जब केसेस आते हैं और उसमें काफ़ी तेज़ी से जब आते हैं, जब उसमें काफ़ी वेग होता है, तो उन सभी केसेस में आप एकोनाइट के बारे में सोच सकते हैं। सो दिस इज द एरिया वेयर एकोनाइट हैज़ टू बी थॉट ऑफ इन ऑल सच केसेस where the person is very susceptible to the changes in atmosphere. The person, ऐसे लोग जो होते हैं काफ़ी सीडेंट्री लाइफ जीते हैं, आराम पसंद लोग हैं, घर में रहते हैं, लेबर क्लास के होते नहीं हैं, एसी में रहना, बंद कमरे में रहना, जब वे ओपन एयर में जाते हैं उनका बॉडी उसमें एडजस्ट नहीं कर पाता और तुरंत उनको एक्सपोजर लगता है। This is a very remarkable thing in all such cases. आपको यह ध्यान रखना होगा। पेशेंट का डिस्पोजिशन क्या है, पेशेंट की ससेप्टिबिलिटी क्या है, पेशेंट किस तरह का है। तो यदि पेशेंट, आप देखते हैं कि आज के दौर में जहाँ पे मिडिल क्लास और अपर मिडिल क्लास की संख्या अधिक हो रही है और वे लोग काफ़ी आराम तलब ज़िंदगी जी रहे हैं, एक्सरसाइज नहीं कर रहे हैं, तो वैसे लोग जब हवा में जाते हैं, एक्सपोजर होता है, तो उनको इस तरह की बीमारी, खांसी की बीमारी स्टार्ट हो जा रही है। तो जब ऐसे केसेस में आप एकोनाइट के बारे में सोच सकते हैं, डेल्केमारा के बारे में सोच सकते हैं, कॉस्टिकम के बारे में सोच सकते हैं, बेलाडोना के बारे में सोच सकते हैं, एंड देयर आर अदर मेडिसिन्स ऑल्सो यू कैन थिंक ऑफ, बट इन ऑल सच केसेस यू हैव टू थिंक ऑफ एकोनाइट ओनली व्हेन देयर इज अ लॉट ऑफ सडननेस। अभी आपको कोल्ड एयर का एक्सपोजर लगा, 1 घंटा के अंदर आपको खांसी या अन्य कोई बीमारी स्टार्ट हो गई और वो काफी तेजी से होती है। देयर इज अ लॉट ऑफ वायलेंस, द होल इकोनॉमी गोज अंडर टर्मोइल, द होल ब्लड सर्कुलेशन सिस्टम गोज अंडर टर्मोइल, एंड in some cases you will see when there is a severity, you will see the involvement of mind also, और पर्सन उसमें इतना डर जाता है, कहता है कि ये बीमारी से तो मैं मर जाऊंगा, और यहाँ तक कि वो अपने मौत का समय और दिन भी निर्धारित कर देता है कि इस समय मैं मर जाऊंगा। डर इतना हावी हो जाता है कि थोड़ी थोड़ी बातों से चौंक जाता है, नींद में चौंक जाता है, थोड़ी सी आवाज से चौंक जाता है, उसकी सेंसिटिविटी, नर्वस सिस्टम काफी अफेक्टिव होता है, काफी रेस्टलेसनेस उसमें रहती है, काफी सेंसिटिव होता है।
पेन के प्रति भी उतना ही सेंसिटिविटी होती है, पेन उससे बर्दाश्त नहीं होता है। और यहाँ पे आपको वो लगेगा कि वो कैमोमिला की तरह है, बट इन कैमोमिला विल सी दैट द पर्सन इज very audacious type of person, very obstinate type of person. He demands many things, he rejects thereafter once you offered fulfilled his demand. और वहाँ पे अब्रप्टनेस और इनसिविलाइजेशन, अनसिविल टाइप का बंदा होता है, कुछ भी बोल देगा। तो जब वो सब चीज रहे तो कैमोमिला आता है। कैमोमिला में कैरेट डिजायर काफ़ी अधिक होता है, एकोनाइट में भी है लेकिन कैमोमिला में काफ़ी अधिक है। तो वहाँ पे कैमोमिला हम लोग सोचते हैं, और यहाँ पे हम लोग को देखना है कि हमारा वायलेंस काफ़ी हो रहा है। कॉजेशन क्या है? यदि कॉजेशन हमारा कोल्ड ड्राई एयर है तो हमारी मेडिसिन मोस्ट प्रोबेबली एकोनाइट हो सकती है, प्रोवाइडेड अदर इंडिकेशंस आर मैच्ड। एकोनाइट की जरूरी नहीं है कि एकोनाइट के सारे केसेस में आपको माइंड सिम्टम मिलेंगे जहां फियर हो, ऐसा कोई जरूरी नहीं है। बहुत सारे केसेस होंगे जहां पे आपको माइंड के सिम्टम नहीं मिलेंगे। वहां पे आपको देखना है कि उसका कफ किस तरह का है। इन एकोनाइट द कफ इज वेरी बार्किंग टाइप ऑफ कफ, ड्राई कफ, बार्किंग कफ, and a peculiar whistling sound you will notice while the person is expiring. यह कॉस्टिकम में भी पाया जाता है। In spongia we'll see that the whistling sound appears when the person is breathing in. I have already delivered a lecture on spongia. You can visit my YouTube channel for detailed lecture over spongia. स्पंजिया में भी मिलेगा लेकिन वहाँ एक्सपायरेशन में मिलेगा। एकोनाइट इंस्पायरेशन में आपको मिलता है वो विस्लिंग साउंड। बहुत हद तक यह जो नेचर है एकोनाइट का, यहाँ पे इस तरह के कफ आपको हिपर सल्फर में भी देखने को मिलेंगे, जहाँ भी उसे भी कोल्ड एक्सपोजर से वो होता है। लेकिन वहाँ पे कोल्डनेस के प्रति, एयर के प्रति सेंसिटिविटी काफ़ी अधिक होती है हिपर सल्फर में। हिपर सल्फर में रैटलिंग कफ भी आपको मिलेंगे जो एकोनाइट में मोस्ट प्रोबेबली आपको नहीं मिलेंगे। इसके कफ काफ़ी ड्राई होते हैं, काफ़ी सूखे होते हैं, और यह सबसे इम्पोर्टेंट ये है आपको स्टेज का पकड़ना, इन व्हाट स्टेज द पर्सन हैज कम्स इन एकोनाइट द स्टेज इज ऑफ इन्फ्लामेशन। पर्सन को एक्सपोजर लगा, उसके म्यूकस मेम्ब्रेन में अफेक्शन आया, म्यूकस मेम्ब्रेन अफेक्टेड हुआ तो वो उसने कफ को प्रोड्यूस करना स्टार्ट किया। वहाँ पे ड्राइनेस है, वहाँ पे पेन है, वहाँ पे रफनेस है, इन्फ्लामेटरी स्टेज है, ब्लड सर्कुलेशन फास्ट है। आप you will find false plethora in the cheeks. If you observe the cheeks of aconite, you will find that it is red while the person is lying in the bed, and once it gets up it becomes pale. This is very very remarkable. जैसे ही उठता है उसके चेहरे से ऐसा लगता है कि पूरा का पूरा ब्लड निकल गया, पीला पड़ जाता है उसका चेहरा। So if you find such indication, this is a sure short prescription for aconite. I have solved a very difficult case of cough and fever where the person was exposed the previous night to cold dry air. He was watching a theater under the sky, and thereafter he developed cough and fever. The fever was a dynamic type of fever. He was not feeling fever, but he was fearful, and he was suffering from pain while eating, and he was very sensitive to pain. And this remarkable indication I observed in him, that his cheeks were a bit plethoric, but once he got up in the bed, I observed a remarkable degree of decrease in the red coloration.
And on this indication, aconite was prescribed and it cured the case very beautifully, very soon. So in aconite, you have to understand the stage where that in which stage the person has come. In all the cases where the inflammation is uh, in the being, there is inflammatory stage, and so long the inflammatory stage runs, aconite will work. Once the localization has taken place, अब localization क्या होता है? Localization ये कि the whole economy now is not involved, and the affection has centered to a particular part. The gravity of affection comes to the particular part. वहाँ पे आपको फियर फिर आपको कम हो जाएगा, ये सेंसिटिविटी जो है नर्वस सिस्टम की कम हो जाएगी, और अफेक्शन जो है लोकलाइज्ड हो जाएगा। जैसे कि अब आपकी जो खांसी है उसमें थोड़ा थोड़ा आपको हल्का हल्का सीरस मेम्ब्रेन से डिस्चार्ज स्टार्ट हो गया, थोड़ा म्यूकस निकलना स्टार्ट हो गया। इस तरह के जब स्टेज आने लगेंगे तो आपका एकोनाइट वर्क नहीं करेगा, वहां पे आपको दूसरे मेडिसिन के बारे में फिर सोचना पड़ेगा। सो वी हैव टू टेक नोटिस ऑफ द कॉजेशन, द नेचर ऑफ द कफ, द स्टेज up to which aconite works, and if we take notice of all these things, and if you prescribe aconite on such indication, your prescription is going to work surely. So dear friends, if you like my lecture, do subscribe, comment, do share. Have a nice day. Thank you very much.